પ્રાચીન શિક્ષા કેન્દ્ર એક પ્રકાર કા આશ્રમ અથવા મંદિર જી કોણ અલ્પાને લગે ઉત્તર જબ રવિન્દ્ર ઠાકુર કો નોબેલ પુરસ્કાર મંગાલી લો અમાદેવ ઠાકુર અમાદેર ઠાકોર સપુત રાગ અલપને લગે ત્રીજું ભગવાન રામકૃષ્ણ પરમંશ વર્ષો તક યોગ્ય શિક્ષા પાને કે લે ક્યાં કરશે જવિન્દ્ર નાથ ઠાકુર કો નોબેલ પુરસ્કાર બંગાળી અમાગ અલાપને લગે ચોથો ભગવાન ઈર્ષા સા કોણ સા કથન સદા સ્મરણીય હૈ ભગવાન ઈર્ષા કા કથન સદા સ્મરણીય હૈ શન નામની એપ્લિકેશન તમે ડાઉનલોડ કરી શકો છો ત્યારબાદ પે સ્કૂલતા આના પર તમે તમારો મોબાઈલ નંબર ડાયલ કરીને સેન્ડ ઓટીપી આપવાથી પે સ્કૂલ

गांधी जी किन्हें अच्छे लगते हैं? गांधी जी उन्हें अच्छे लगते हैं जिनमें गांधी जी बर्तन की क्षमता हो और उनका अनुसरण करना चाहते हैं प्रश्न बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर उत्तर लिखिए। पहले यूरोप के प्रभाव के कारण आज गुरु शिष्य संबंधों का क्या अंतर आया है तो जवाब आवश्यक प्राचीन भारत में विद्यालय मंदिर के सामने माना जाता था शिक्षा देने के एक आध्यात्मिक कार्य थे पैसे देकर शिक्षा खरीदी नहीं जाती थी शिष्य पुत्र के अधिक प्रिय होते हैं परंतु वर्तमान भारत में शिक्षा व्यावसायिक हो गई है गुरु वेतन लोभी हो गए हैं। विद्यार्थी शुल्क देकर शिक्षा प्राप्त करते हैं। आज का शिक्षा गुरु में परमेश्वर का रूप नहीं देखता इस प्रकार यूरोप के प्रभाव के कारण आज गुरु शिष्य संबंधों में जमीन आसमान का अंतर आ गया है बीजो पुजारी की शक्ति मूर्ति में कैसे विकसित होने लगी तो जवाब अवश्य पत्थर की मूर्ति तो जड़ होती है उसमें चेतना डालने का काम पुजारी का होता है मूर्ति की पूजा करने का अर्थ है कि उसे चेतन बन बनाता है पूजा करते समय पुजारी की भावना में जितनी उत्कटता होती होगी मूर्ति में उतनी प्रभावशाली होगी पुजारी ने भाव पूजा की शक्ति से ही धीरे धीरे मूर्ति में शक्ति विकसा नहीं होने लगती है विवेकानंद और रविंद्रनाथ ठाकुर को इस देश में अधिक महत्व कब मिला विवेकानंद तो रामकृष्ण परमहंस के शिष्य थे आरंभ में उन्हें भारत में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त नहीं हुआ था वे जब अमेरिका गए और उन्होंने वहां नाम कमाया तब भारतवासियों ने उन्हें सम्मान देना शुरू कर दिया इसी प्रकार रविंद्रनाथ टैगोर ठाकुर को यहाँ कोई नहीं जानता था उन्हें जब नोबल पुरस्कार से सम्मानित किया गया तब बंगाल वासियों ने उनकी प्रतिभा पहुँचानी मैं बंगाल के नहीं सारे देश के लिए गौरव बन गए इस प्रकार विदेशों में सम्मानित होने पर ही विवेकानंद और तो रविंद्रनाथ ठाकुर ने इस देश में महत्व मिला त्रीजो आशय स्पष्ट कीजिए पहलो सम्मान पाने वाले से सम्मान देने वाला सम्मान पाने वाले अपने किसी विशेष गुण के कारण सम्मानित होते हैं जैसे हीरे के गुण पहचान की जाए तो वह बहुमूल्य है यदि पहचाना न जाए तो वह भी एक पत्थरी है इसी तरह सम्मान पाने वालों की विशेषता को परख लिया जाए पहचान लिया जाए तो यही सम्माननीय है नहीं तो वे साधारण मनुष्य ही समझे जाएंगे उनकी विशेषता को समझकर उन्हें प्रकाश में जाने वाला लोग ही उनका सम्मान करते हैं। इसलिए सम्मान पाने वाले से ही सम्मान देने वाला अधिक महान होते हैं। प्रश्न बे जो गुरु से मार्ग खाते हैं उनका भविष्य उज्जवल होगा पढ़ाई के लिए विद्यार्थी का ध्यान पढ़ाई में होना जरूरी है गुरु पढ़ा रहे और विद्यार्थी का ध्यान कहीं और है तो वह पढ़ाया जा रहा है उसे ग्रहण नहीं कर सकता गुरुजी मार मार्ग विद्यार्थी का ध्यान पढ़ाई में लग जाता है इस तरह जब वह एकाग्र होकर पढ़ता है तो उसे सचमुच ज्ञान प्राप्ति होती है उसकी बुद्धि का विकास होता है और उसमें योग्यता आ जाती है ऐसा होने पर ही उसका भविष्य उज्जवल और में संदेह नहीं रहता प्रश्न चार सूचना के अनुसार काल परिवर्तन कीजिए पेलो इसमें और मुझ में फर्क ही कुछ नहीं है भविष्य का इसमें और मुझ में फर्क ही कुछ नहीं होगा बीजो हम अपने शिष्यों के कम प्रमुख रहे पूर्ण भूतकाल हम अपने शिष्यों के कम प्रमुख रहे थे त्रिजो उपनिषदों में आचार्यों ने कहा था सामान्य भूतकाल उपनिषदों में आचार्यों ने कहा पांच मुहावरे का अर्थ लेकर वाक्य में प्रयोग कीजिए ताकने रहना तो जवाब આવશે आज से देखते ही रहना बीजू पसीने की कमाई तो जवाब આવશે कठिन परिश्रम का फल त्रीजू रंग जाना तो जवाब આવશે गहरा प्रभाव पड़ना छठो विरूद्धार्थी शब्द दीजिए पेलो रोगी तो जवाब આવશે निरोगी बीजू असहाय जवाब આવશે सहाय ત્રીજો વૃદ્ધ જવાબ આવશે યુવા થેન્ક યુ